हेलो दोस्तों, चैन बहुत कमाल की चीज़ होती है मगर मेरे पास बिल्कुल चैन नहीं है। इसलिए मैंने चैन के 2 लिंक लिए और इस तरीके से इस आयरन की छड़ पर माउंट कर दिया। आप भी कर सकते हैं क्योंकि मैं कुछ कमाल की चीज़ बनाने वाला हूं जिसको देखकर आपकी आंखें खुली रह सकती हैं। तो आप शायद अभी तक इसको गैस नहीं कर पाए होंगे कि ये क्या बन रहा है। तो कुछ ऐसा मटेरियल लेके दोनों तरफ से उसमें होल होने चाहिए और एक कील उसके अंदर डाल देंगे और 2 पत्ती लेके इस तरीके से इसको माउंट कर देना है। और कील को ज़्यादा आगे पीछे हम करेंगे नहीं और जितना हमें चाहिए उतना ही टाइट कर देंगे। फुल टाइट होना चाहिए सिस्टम लेके। और एक रबड़ लेके और उसके अंदर ऐसे दाना फंसाने के बाद और इसको हम गन बना सकते हैं। ये तो आप भी करना